नूतन सुंदर ओडिया वीडियो देखिया पाई सब्सक्राइब करंतु आम चैनल जानिबा कथा को एवं समस्त वीडियो नोटिफिकेशन पाइबा पाई ऑल नोटिफिकेशन बेल उपरे क्लिक करंतु। बंधुगण थंडा काश एवं कफ भली समस्या तुरंत आराम पाइबा पाई आज मु आपनकु एमिति एक घरोई उपचार बनै देखेबी जहा आपनकर काश कफ थंडा एवं नाकरु पानी बहिबा भली समस्या को 5 मिनिट रे दूर करदेव। हाँ बंधुगण विश्वास करंतु केवल 5 मिनिट रे आपण एही समस्या आराम पाई परिबे। आजिर एही घरोई उपचारटी बहु परीक्षित एवं एहा आपनकु 100% लाभ देव। सेति पई भिडियोटी को शेष पर्यंत निहाती देखंतु। बंधुगण एही उपचार को बनिया पाई आपनकु प्रथम सामग्री आवश्यक लवंग। लवंग आपनको रोषेई घर आपनकु बहुत सहज रे मिल जिवो। एही उपचार को बनिया पाई आपनकु एमिति फूल वाला लवंग 4टी नबाकू पड़िबो। आपण एथिपाई 4टी लवंग नियंतु। एही उपचार को बनिया पाई आपनकु द्वितीय सामग्री आवश्यक गोलमरीच। गोलमरीच मध्य आपनको रोषेई घर आपनकु बहुत सहज रे मिल जिवो। जदि न मिले तेबे आपनकु एही दुईटी जिनिस कोनोसी भी तेजराती दुकान रे बहुत सहज रे मिल जिवो। एही उपचार को बनिया पाई आपण 10 रु 15टी गोलमरीचर प्रयोग करंतु। 15टी गोलमरीचर प्रयोग करंतु। आपण 15टी गोलमरीच एक पात्र को नियंतु। बंधुगण एबे जानिबा नेक्स्ट प्रोसेस विषय रे। आपण एही दुईटी सामग्री को कोन करिया को हबो। बंधुगण एबे आमे लवंग एवं गोलमरीच को फ्राई करिबा। आपण जो रोटी करथुवा तावा सेमिते एक तावा नियंतु एवं एही गोलमरीच एवं लवंग को एथिरे पकई दियंतु। एहा को आपण एबे भाजंतु। एहा को आपण सेते पर्यंत भाजंतु जेते पर्यंत एहा संपूर्ण कळा न पड़ी जिवो। कळा हेबा पर्यंत आपण गोलमरीच एवं लवंग को भाजी नियंतु। देखंतु बंधुगण मु एहा को भलो भाबे कळा हेबा पर्यंत भाजी नेली। एबे बंधुगण आपण एहा को गुंड करि नियंतु। आपण एमिति कोनोसी छेचा सहायता रे एहार गुंड करि नियंतु। भाजी साइला परे आपण को यार गुंड करबा बहुत सहज हेबो। आपण यार बहुत भलो फाइन पाउडर प्रस्तुत करंतु। देखंतु बंधुगण मु यार गुंड प्रस्तुत करि नेली। एबे आपण एहा को एक पात्र को काढी नियंतु। एबे जानिबा नेक्स्ट प्रोसेस विषय रे। एबे आपण को एथि पई शेष सामग्री आवश्यक 2 चामच मोहुर। महू आपण घर आपन को बहुत सहज रे मिल जिवो। आपण एही गुंड रे 2 चामच महू मिसांतु। एबे बंधुगण आपण एहा को भलो भाबे मिक्स करि दियंतु। आपण एहा को भलो से मिक्स करी एहार एक मिश्रण प्रस्तुत करंतु। देखंतु मु एहा को भलो से मिक्स करि देली। एबे जानिबा आपण एही उपचार रो केमिति सेवन करिवे एवं आपण को केउ समय रे एहार सेवन करिबा को हेबो। बंधुगण राति रे सोइबा पूर्वरो आपण एहार सेवन करंतु। बड़ लोक माने पूरा 1 चामच एहार सेवन करंतु एवं छोट पिला मानकु जदि आपण देउछंती तेबे आपण एमिति आंगुली टिपरे एमिति नै जांतु एवं आपणको छोट पिला को चटई दियंतु। जदि आपणको पिला को ठंडा होई अछि एवं तार नाकरु पानी गडु अछि तेबे आपण एमिति आंगुली टिपरे नै पिला को चटई पारिबे। एहा को चटेला परे आपण पिला को खीर किबा पानी पियांतु नाही, एमिति ही छाडी दियंतु। एवं बड़ लोक माने एहार 1 चामच पूरा संपूर्ण सेवन करि परिबे राति रे सोइबा पूर्व। एवं 12 वर्ष रु बड़ पिला माने एहार आधा चामच सेवन करंतु। एहार आधा चामच सेवन करि परिबे, किंतु ध्यान रखिबे आपण एहार सेवन करिबा परे पानी किंबा अन्य कोनोसी खाद्य पदार्थर सेवन करंतु नाही। देखिबे 5 मिनिट भितरे आपणकर काश कफ थंडा एवं जदि आपणक नाकरु पानी बहु अछि तेबे संगे संगे एही समस्या दूर होई जिवो। एहा को निहाती प्रयोग करी देखंतु एवं आपणकु कोन रिजल्ट मिलिला मो सह कमेंट करी शेयर करंतु। बंधुगण एही उपचार बहुत परीक्षित एवं आपण एहा को घरे बने एहार सेवन करि परिबे। एथिरो आपणक शरीर को कोनोसी क्षति पहुंची न थाए। तेबे बंधुगण जदि वीडियोटी भलो लागि थाए तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।